Guys, welcome you all to Siddharth Charya's learning school. Today we will discuss concept of flip flop by using NOR gate. NOR gate के अकॉर्डिंग फ्लिप फ्लॉप देखेंगे. तो NOR गेट यहाँ पे ऐसा लैच में क्या है कि अगर 0-0 है तो नो चेंज या होल्ड होगा. 0-1 देन 0 मीन्स रीसेट, 1-0 देन 1 एंड 1-1 देन इनवैलिड. एक और पॉइंट यहाँ बताऊँगा, NOR लैच एंड NAND लैच दोनों रिवर्स होगा इन टर्म्स ऑफ ट्रूथ टेबल. बट फ्लिप फ्लॉप के केस में जब हम NOR फ्लिप फ्लॉप या NAND फ्लिप फ्लॉप की केस एनालिसिस करेंगे तो केस एनालिसिस के बाद दोनों की फ्लिप फ्लॉप की टेबल सेम आएगी. दैट इज द कैरेक्टरिस्टिक टेबल वी डिस्कस आउट लेटर. लेट्स स्टार्ट बाय यूजिंग द लैच NOR लैच. हम SR फ्लिप फ्लॉप बाय यूजिंग NOR को रियलाइज करवाएंगे. तो यहाँ पे अगर S0 है, S ट्रांसपोज या S डैश इक्वल टू 0 एंड R डैश इक्वल टू 0, क्योंकि हम S और R ऑलरेडी यहाँ पर लैच के केस में ले चुके थे, तो यहाँ पे हम S डैश और R डैश यूज किए. फॉर एग्जांपल S0 और R0, और इन सब केस में क्लॉक जो है 1 होगा, क्लॉक एक्टिव होगा, क्योंकि फ्लिप फ्लॉप एक सिंक्रोनस सर्किट है. तो क्लॉक के साथ टाइम डिपेंडेंट मैनर में कम्युनिकेट करके रिजल्ट देगा. S0 R0 मीन्स 0 into 1, here it goes 0 into 1 equal to 0, तो here it goes 0. तो यहाँ पे वैल्यू चेंज नहीं हो रहा है, वैल्यू सिमिलर आ रहा है. तो अगर इनपुट लाइन लैच पे भी 0-0 ही इनपुट होगी. बट NAND में ऐसा नहीं था. NAND डिजाइन में क्या था कि अपोजिट होकर के इनपुट लैच लाइन पे जा रही थी. यहाँ पे सेम इनपुट जा रही है, तो यहाँ कोई चेंज जैसे लैच में आई है वही रिजल्ट यहाँ पे आ जाएगी. मीन्स कि हेयर नो चेंज, बिकॉज अगर लैच में देखेंगे यहाँ पे तो 0-0 पर नो चेंज है. तो अगर S डैश 0 R डैश 0 होगी तो नो चेंज आएगी या फिर होल्ड का सिचुएशन आएगी. नेक्स्ट केस देखते हैं. S0 R1 मीन्स कि लैच में भी सेम होगा, क्योंकि यहाँ अगर 0 करते हैं और यहाँ 1 करते हैं तो 1 into 1 अगेन 1 एंड 1 into 0 0, तो 0-1 का सिचुएशन होगा, दैट इज 0. तो यहाँ पर क्या आपको मिलेगा, 0 मिलेगा, मीन्स कि रीसेट मिलेगा आपको. 1-0 का केस देखते हैं. इट मीन्स कि 1-0 के केस में अगर चेक करें, यहाँ पे 1-0 के केस में अगर हम यहाँ पे चेक करें तो रिजल्ट क्या आ जाएगी. क्लॉक तो 1 है हर केस में, तो यहाँ पे 1 और यहाँ पे 0, तो 0 into 1 मीन्स 0 एंड 1 into 1 मीन्स 1. तो लैच लाइन पर भी लैच में भी क्या इनपुट हो जाएगी, 1 और 0. तो 1 और 0 पे क्या है, 1 है, मीन्स सेट है. मीन्स कि लैच के अकॉर्डिंग फ्लिप फ्लॉप आ गया, क्योंकि यहाँ पे हम एंड गेट यूज कर रहे हैं. दीज टू गेट्स आर एंड गेट, तो यहाँ पे हम एंड गेट यूज कर रहे हैं, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है. लेकिन NAND के केस में वो अपोजिट होके लैच में इनपुट करेगा. मीन्स कि अगर S डैश R डैश को 1 दे रहे हैं तो S और R को 0-0 जाएगा लैच के केस में, NAND लैच के केस में. तो NAND का थोड़ा सा इम्प्लीमेंटेशन डिफरेंट होगा, बट फ्लिप फ्लॉप के ट्रूथ टेबल या केस एनालिसिस का रिजल्ट NOR और NAND दोनों में सेम आएगा. S डैश और R डैश, अगर इन दोनों के बारे में बात करें, S डैश और R डैश अगर दोनों वैल्यू 1 हो जाती है, S डैश इक्वल टू ऑल्सो 1 एंड R डैश इक्वल टू ऑल्सो 1, तो 1 into 1 मीन्स 1 एंड अगेन 1 into 1 मीन्स 1. In all the cases what happened, clock, the value of clock equal to 1 means clock is active as it is synchronous circuit. तो हर किसी ऑल द केस, सभी केस में, चारों केस में क्लॉक इक्वल टू 1 ही है. तो S1 और R1 मीन्स कि हेयर ऑल्सो 1-1, तो 1-1 के केस में क्या आ जा रहा है, लैच के अकॉर्डिंग इनवैलिड. तो लैच के डायग्राम को देखने के बाद जो फ्लिप फ्लॉप की कॉन्सेप्ट काफ़ी यूज हो जाएगी, फ्लिप फ्लॉप में काफ़ी यूज हो जाएगी लैच की कॉन्सेप्ट. तो लैच की ट्रूथ टेबल से ये बहुत ही इजी हो गया. तो एक हम ट्रिक याद कर लेते हैं यहाँ पे कि अगर लॉजिक गेट की इम्प्लीमेंटेशन, लॉजिक गेट की हमें स्टेटमेंट पता है कि कौन सी वैल्यू 0 और 1 हो रही है, मीन्स कि NAND का पता है, NOR का पता है, ऐसे अगर मुझे पता है ये, तो उस हिसाब से हम इन चीज़ों को बहुत ईजिली कर सकते हैं. जहाँ पे क्लॉक की वैल्यू हर केस में क्या है, 1 है. सो दिस इज़ द पर्टिकुलर NOR फ्लिप फ्लॉप लेक्चर. आई होप कि आप लोगों को अच्छा लगा होगा. प्लीज़ लाइक एंड डू सब्सक्राइब माई चैनल. थैंक यू गाइज.